गालापागोस के द्वीप समूह हैं। यहाँ कई सारे प्राणी प्रजातियों के आवास भूमि, अन्य कई प्रजातियां प्रवासी सह प्रजनन के लिए आते हैं, जिसमें से नील पैरों वाला बूबी एक है। एक मादा बूबी ने अपने बच्चे को खिला रही, लेकिन खतरा भी आसपास ही है। फ्रिगेट पंछियां, जिसको आसमान के समुद्री डाकू माना जाता है, खाना चुराने में माहिर फ्रिगेट हमला करता है बूबी पर। यह हमला कई समय तक चलता रहा। कुछ देर बाद फ्रिगेट पंछी सफल होते हैं और वो जगह छोड़कर चले जाते हैं।